मामले में बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। श्रीसन फार्मा कंपनी को पहले ही बैन कर दिया गया था। बैन के बाद भी 2009 में कंपनी को बंद कर दी गई थी। पर्याप्त दस्तावेज के अभाव और सैंपल फेल होने पर बैन लगा था। कंपनी ने नाम बदलकर दूसरी बार लाइसेंस लिया। पहले श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के नाम से कंपनी थी। 1990 में कंपनी का गठन हुआ था। साल 2011 में श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर्स नाम से फिर से लाइसेंस लिया। न्यूज 18 के पास मौजूद है कंपनी से एक्सक्लूसिव दस्तावेज जुड़े हुए। 2009 में डीएस चिंचोलकर थे मध्य प्रदेश के ड्रग कंट्रोलर। हाल ही में ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटाया गया है। कंपनी के डायरेक्टर रंगनाथन गोविंद राजन, रंगनाथन रानी, गोविंदन बाला सुब्रमण्यन और रंगनाथन गोविंदधन हैं। श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड नाम से जब हम तलाश रहे थे और कंपनी को लेकर बहुत सारी जानकारियां जो है मिली हैं। कफ सिरप के मामले में सबसे बड़ा खुलासा अब तक का हुआ है। ये श्रीसन फार्मा कंपनी पहले ही इसको बैन कर दिया गया था। बैन के बाद भी 2009 में बंद कर दी गई थी कंपनी, जिसके बाद पर्याप्त दस्तावेज के अभाव और सैंपल फेल होने की वजह से पूरी तरीके से इसको फिर बैन किया गया। रमाकांत संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रमाकांत, क्या जानकारी मिल रही है? जी देखिए, मैं आपको बता दूं कि ये जो श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर कंपनी का जो कप सिरप, ये जहरीला कप सिरप जो 20 मासूमों की जान ले चुका है, इसको बनाने वाली निर्माता कंपनी के बारे में जो दस्तावेज न्यूज 18 के हाथ लगे हैं वो बड़ा सनसनीखेज खुलासा करते हैं कि ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड नाम से 1990 में ये कंपनी बनी थी और जिसे 2009 में बंद कर दिया गया था क्योंकि कंपनी का लाइसेंस रिन्यू नहीं किया गया था। इसके कई सैंपल जांच में फेल पाए गए थे। इसके बाद 2009 में इस कंपनी को बंद कर दिया गया था। लेकिन बंद किए जाने के ठीक 2 साल बाद 2011 में इस कंपनी ने अपना नाम बदला और अब ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर के नाम से मार्केट में आई, लाइसेंस हासिल किया और फिर से दवाओं का निर्माण करने लगी। और जो जहरीला मौत का कप सिरप जो बना है वो इसी श्रीसन मैन्युफैक्चरर कंपनी में बना था जो 2009 में बंद कर दी गई थी। इसके दस्तावेज भी, इस कंपनी से जुड़े दस्तावेज न्यूज 18 के पास मौजूद हैं और अगर जब हम तलाश करते हैं तो गूगल सर्च में भी ये आता है और जो मेडिकल एजेंसियां जो हैं इसमें समझ में आती हैं, उनमें एक कंपनी जो है वो बंद बताई जा रही है। 2009 में ये कंपनी बंद हो गई थी लेकिन नाम बदलकर 2011 से श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर के नाम से ये इन दवाइयों को बना रहे थे और ना सिर्फ बना रहे थे बल्कि कई राज्यों में खपाया भी गया है। ड्रग जो कप सिरप जो है झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ ऐसे राज्यों में इसकी सप्लाई भी जारी थी। जी ठीक है, बने रहिए आप हमारे साथ रमाकांत, आगे भी आपसे जानकारी लेंगे। तो कई बड़े खुलासे हो रहे हैं कप सिरप कांड में। अब तक का ये बड़ा खुलासा हुआ है और कप सिरप कांड पर सबसे बड़ा खुलासा तमिलनाडु एफडीए की बड़ी लापरवाही का खुलासा हुआ है। एसडीएससीओ ने तमिलनाडु एफडीए को एक पत्र लिखा था। 4 अक्टूबर को श्रीसन फार्मा को पत्र लिखा गया था। कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाने वाली कंपनी को यह पत्र लिखा गया था। लाइसेंस रद्द और कार्रवाई को लेकर यह पत्र लिखा गया था। तमिलनाडु एफडीए ने कोई कार्रवाई नहीं की। सूत्रों के हवाले से यह जानकारी मिल रही है, केवल उत्पादन रोकने का आदेश था। कांचीपुरम फैक्ट्री में कई खामियां, बहुत सारी कमियां पाई गई। मैन्युफैक्चरिंग और क्वालिटी में बहुत भारी कमियां थी। सीडीएससीओ ने गंभीर अपराध इसे बताया है। छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में न्यूज 18 का ये सबसे बड़ा खुलासा आप तक पहुंचा रहे हैं। सबसे बड़ा खुलासा तमिलनाडु एफडीए की बहुत बड़ी लापरवाही का खुलासा हुआ है। इस पूरे मामले में 4 अक्टूबर को ही श्रीसन फार्मा को एक पत्र लिखा गया और कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाने वाली कंपनी को पत्र लिखा था। लाइसेंस रद्द और कार्रवाई को लेकर पत्र लिखा था। ये आपको दिखा रहे हैं एक्सक्लूसिव तस्वीर, देखिए आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। तमिलनाडु एफडीए ने कोई कार्रवाई नहीं की, जो सूत्र बता रहे हैं, केवल उत्पादन रोकने का आदेश दिया था। और फैक्ट्री का क्या हाल था उसकी भी एक्सक्लूसिव तस्वीर हमने आपको दिखाई थी। क्या आपको लग रहा था ये इतने बड़े ब्रांड का फैक्ट्री है? जब तस्वीरें सामने आई तो देखकर ऐसे लग रहा था कोई कबाड़ खाना हो। टूटी फूटी पाइप, पानी के पाइपलाइंस जंग लगे हुए और कचरे का ढेर ठीक बाहरी। ऐसे में कई सवाल कि कोई दवा बनाने वाली जगह इतनी गंदी कैसे हो सकती है। कांचीपुरम फैक्ट्री में बहुत सारी कमियां पाई गई।
मैन्युफैक्चरिंग और क्वालिटी में बहुत भारी कमी देखने को मिली। सीडीएसईओ ने गंभीर अपराध इसे बताया। छिंदवाड़ा कफ सिरप कांड में न्यूज 18 ने बड़ा खुलासा किया है। बहुत बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। कफ सिरप कांड में सबसे बड़ा खुलासा, तमिलनाडु एफडीए की बहुत बड़ी लापरवाही का खुलासा हुआ है। रमाकांत हमारे साथ जुड़े हुए हैं और उनसे भी हम जानकारी लेंगे, लेकिन इस बीच आपको बता दें कफ सिरप के मामले में सबसे बड़ा खुलासा हुआ है। श्रीसन फार्मा कंपनी को पहले बैन कर दिया गया था। बैन के बाद 2009 में बंद कर दी गई थी कंपनी। पर्याप्त दस्तावेज के अभाव और सैंपल फेल होने पर बैन लगा था और कंपनी ने नाम बदलकर दूसरी बार लाइसेंस लिया। ये एक्सक्लूसिव दस्तावेज न्यूज 18 के पास सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं। ये देखिए तस्वीर, सबसे पहले न्यूज 18 के पास ये तस्वीर सामने आई है। पहले श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के नाम से कंपनी थी। 1990 में कंपनी का गठन हुआ था। साल 2011 में श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर के नाम से दोबारा लाइसेंस लिया गया, नाम दोबारा से जो है बदला गया और न्यूज 18 के पास मौजूद है कंपनी से जुड़े एक्सक्लूसिव दस्तावेज जो आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। रमाकांत हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रमाकांत, आखिर क्या इतनी जल्दी मची थी इस फार्मास्यूटिकल्स को, इस कंपनी को कि एक बार में हटाने के बाद भी, बैन करने के बाद भी दूसरे नाम से जो है वो किया जा रहा था, सुधार नहीं किया गया और लगातार लाइसेंस लेने की जुगाड़? आज जी मैं बता दूं कि जिस तरह से हमारे पास जो न्यूज 18 के पास जो विजुअल हैं, जो दस्तावेज हैं, वो कहीं ना कहीं इस बात की ओर इशारा करते हैं कि इस कंपनी के जो मालिकान हैं गोविंद रंगनाथन राजन, रानी रंगनाथन बाला सुब्रमण्यम और गोविंदम रंगनाथम, इनकी कहीं ना कहीं ये मंशा थी और इसीलिए शायद नाम बदल के दोबारा से फैक्ट्री चालू की गई थी। क्योंकि पहली जब इनकी 2009 में फैक्ट्री बंद हुई थी तो इनके सैंपल फेल पाए गए थे, इनके पास पूरे दस्तावेज नहीं थे, इसीलिए शायद नाम बदल के दोबारा से इन्होंने ऐसे कोल्ड ड्रिंक कप सिरप का निर्माण शुरू किया। और जब दोबारा से निर्माण शुरू किया, कंपनी का नाम बदला गया, तो शायद हो सकता है इनको ये भी अंदाजा रहा हो कि इतनी जल्दी जो है सर्वे नहीं किया जाएगा, सैंपलिंग नहीं की जाएगी और इसलिए धड़ल्ले से ये न सिर्फ कप सिरप का निर्माण कर रहे थे बल्कि उसमें तय मात्रा से ज़्यादा इथाइल ग्लाइकोडिन मिलाया जा रहा था जो कि 0.1% होना चाहिए, जबकि इनकी जो कोल्ड ड्रिंक कप सिरप में 48.6% निकला है। तो कहीं ना कहीं जो मैन्युफैक्चरर्स की ये जो है लापरवाही तो नहीं कहेंगे, ये कहीं ना कहीं ऐसी मंशा जरूर कहेंगे कि इस कप सिरप का सिर्फ निर्माण हो रहा था, इसे चेक करने वाला कोई नहीं था, कितनी मात्रा में इसमें केमिकल्स मिलाए जा रहे हैं, कौन कौन से रसायन डाले जा रहे हैं, इसकी कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं था। क्योंकि कंपनी जो है 2009 में बंद बताई जा रही है, जिसका नाम श्री सन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड था। लेकिन अब जो कप सिरप बनाई जा रही थी वो श्री सन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर नाम की कंपनी में बनाई गई थी और जिसके दस्तावेज न्यूज 18 के पास हैं, जिनमें कंपनी के विजुअल भी हमने दिखाए हैं कि वहाँ लगता ही नहीं था कि कोई दवा निर्माता कंपनी यहाँ काम कर रही है, कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगी हुई है। वो वाकई में एक बहुत छोटी कबाड़े खाने जैसी दिखती है और उसमें बच्चों के लिए उनकी सेहत से खिलवाड़ करने के लिए जो दवा बनाई जा रही थी और वो जहरीली कप सिरप जो अब मध्य प्रदेश में 20 से ज़्यादा मासूमों की जान ले चुकी है। तो कहीं ना कहीं इसमें ये ज़रूरी है कि उसके जो निर्माता हैं उन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और तमिलनाडु एफडीए ने जिस तरह से सिर्फ उत्पादन रोकने की जो चिट्ठी लिखी गई थी उस पर भी कोई खास एक्शन नहीं लिया है। तो कहीं ना कहीं ये मिली भगत भी सामने आ रही है, प्रशासन की भी, तमिलनाडु सरकार की भी, कि अब तक 20 मासूमों की जान लेने वाली इस कंपनी पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई है। जी वाकई में ये बहुत ही चिंताजनक है कि आखिर इस तरीके से इतने बड़े खुलासे हो रहे हैं और ये बहुत चिंता का विषय है। अब सवाल ये है कि ये जो कंपनी है रमाकांत, इसने सिर्फ सिरप तो बनाया नहीं है, कई और ऐसी दवाइयां हैं जो कहीं ना कहीं इस कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया है। अब उन दवाइयों को पहचानना, उन दवाइयों को स्टॉप करना, उनको उन पर बैन करना एक बहुत बड़ा टास्क है और ये एक बहुत लंबा प्रोसीजर होगा। कितनी जल्दी इसको किया, जितनी जल्दी इस पर कार्रवाई होगी उतना ही एक तरह से राहत की सांस आम जनता ले पाएगी, क्योंकि उन्हें भी नहीं पता कि उन्होंने इस कंपनी से जुड़ा कौन सा दवाई यूज किया है।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने कि ये वाकई में जांच का विषय और ये जांच लंबी चलने वाली है, क्योंकि श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर न सिर्फ दवाइयों का मैन्युफैक्चरिंग करती थी, बाकी कई सारी ड्रग्स की मार्केटिंग भी करती थी। तो जिन ड्रग्स की मार्केटिंग करती थी, जिन दवाइयों का मैन्युफैक्चरिंग इस कंपनी में होता था, इस फैक्ट्री में होता था, उनकी सारी सूची निकाल ली जाए। वहाँ के जो तमिलनाडु के जो ड्रग कंट्रोलर हैं, जो भी स्वास्थ्य विभाग के मंत्री हैं, उनको इस पर सख्त जो है कार्रवाई करनी चाहिए, निर्देश देने चाहिए कि कंपनी किन किन दवाओं की मार्केटिंग करती थी, किन किन दवाओं की मैन्युफैक्चरिंग करती थी, उनकी सबकी सूची निकाली जाए। बाजार में उनकी मौजूदा स्थिति क्या है इसका पता लगाया जाए, और अगर वो दवाएं जो है वो श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स मैन्युफैक्चरर से आई हैं तो उनको बिक्री तुरंत रोकी जाए, चाहे वो किसी भी राज्य में हो। देखिए, जनता को भी बहुत जागरूक होना पड़ेगा। इतना बड़ा मामला सामने आ चुका है और इतना बड़ा खुलासा, और न्यूज़ 18 पर सबसे पहले हमने खुलासा किया कि कंपनी का लाइसेंस पहले रद्द हो चुका था, लेकिन एक बार फिर से दोबारा दूसरे नाम से कंपनी ने लाइसेंस लिया और कई कमियां भी पाई गई हैं। रमाकांत, बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए।